दोस्तों बॉर्डर पर कैप्टन खड़े थे, तब तक दो आतंकी पीछे से आते हैं, उनको घेर लेते हैं और एक आतंकी को घुसना आती है तो उस कैप्टन को वहीं मार देता है। तभी ये अपना बम वाला बैग इनके गले में डाल के भाग जाते हैं और दूर जाके बैठते हैं। कहते हैं कि अगर दो उनके साथी आएंगे तो हम बम फोड़ देंगे। तभी दो पीछे से आर्मी वाले आते हैं, एक को मार देते हैं और एक से पूछते हैं कि तूने क्या किया। वो बोलता है मैंने आपके कैप्टन को मार दिया। दोस्तों 1 मिलियन के बहुत करीब हैं और इसी महीने 1 मिलियन सब्सक्राइबर हो भी जाएंगे और यार आपका एक सब्सक्राइब करने से मेरे 1 मिलियन कंप्लीट भी हो जाएंगे और एक लाइक भी कर दो। और हाँ, अपने प्यारे शहर का नाम भी लिख दो कमेंट में ताकि मुझे पता चल सके कि मेरे सब्सक्राइबर कहाँ से हैं। लेकिन आर्मी वाले सोचते हैं कि यार कैप्टन ने तो हमें आकर बताया कि आतंकी घुस गए हैं, तभी ये दोनों इसको मार देते हैं और शहीद जवान के लिए तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखें।